गाइस वेलकम बैक टू अनदर फ्रेश ब्लॉग। तो कैसे हैं आप सभी। सो गाइस मैं ऐसे ही डालते रहता हूँ सुबह, या आप सब देखें ना, कभी भी आ सकता है मेरा ब्लॉग। तो थैंक गॉड बारिश रुक चुकी है, अभी भी मगर थोड़ा चिपचिप है। थैंक गॉड बारिश तो रुक गई, मगर गाइस ये अभी कुछ भी नहीं है। अभी 4 बजे बारिश होगी, मैं अभी सुबह सुबह डाल रहा हूँ ब्लॉग। ये कुछ भी नहीं है, मैं घर में ही बनाऊँगा ब्लॉग। तो अभी लगता है रात में फजर के टाइम बारिश हुई थी और अब कड़क धूप आ चुकी है। जूम करके बताता हूँ। तो थैंक यू गाइस फॉर 90 सब्सक्राइबर्स। बस गाइस आप सबकी सपोर्ट से आज ये वीडियो पे 100 सब्सक्राइबर्स हो गए, तो मुझे बहुत सपोर्ट मिलेगा आप सबकी प्यार से। मेरे 100 के सब्सक्राइबर्स आज ये वीडियो पे हो गए तो बहुत बड़ा सपोर्ट मिलेगा। सो गाइस कल की वीडियो पे तो आप सबने मेरे लिए जी जान कर दी, लाइक मार दिया। बस गाइस ये वीडियो पे भी ऐसी लाइक मार दो। अभी तो बारिश तो नहीं हो रही है, खाली सूरज ज़्यादा निकला है। लगता है 4 बजे तक बारिश होगी। अभी आबर तो है। सो गाइस आप सब नोटिस कर रहे होंगे कि आज मैं स्कूल क्यों नहीं गया, क्योंकि गाइस आज मुझे छुट्टी दे गई है, क्योंकि बारिश की वजह से बहुत कुछ ग्रेसियर ने कुछ बोला है तो छुट्टी दे चुकी है। सो फिर सब करता हूँ। आपको आज का ब्लॉग पसंद आया होगा, पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं गाइस जल्दी नेक्स्ट ब्लॉग में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।